Let's continue with admission of partner. Page number 163, sum number 4, Mr. Deep and Mr. Karan were in partnership sharing profits and losses in the proportion of 3:1. So the old ratio is given as 3:1. Their balance sheet on 31st of March 2018 is as follows. They admitted Shubham into the partnership. Mera pehla kaam reading the adjustments and doing tick marking. So the first adjustment is related to the new partner. The second adjustment is related to debtors. Third adjustment is furniture. Next adjustment is stock and building. Next adjustment is on capital. Okay, so let's begin. First, mera sabse pehla kaam, andha aadmi lal lal kapdo ko roz chamkata. Asset. So cash, you have a special account here to balance brought down. Cash ka balance is 40,000. Next, debtors is an asset. Asset means debit, 32,000. Next is land and building is also an asset, that is Sholo. Next is stock is an asset. Stock is how much? 20,000. Next is plant and machinery is an asset. Plant and machinery is how much? 30,000. No adjustment on it. Next is furniture is an asset. There is an adjustment on it. 11,000. Okay. Next is liability. Creditors is a liability. No adjustment on it. Creditors is how much? 40,000. Next is bills payable is a liability. How much? 10,000. Next, bank overdraft is a liability. How much? Bank overdraft is 11,000. Okay. Next is capital of Deep and Karan. So I'll write Deep, Karan, and new partner is Shubham. Deep, Karan, and Shubham by balance brought down. Deep ka 6, Karan ka 20, Shubham ka nahi malum hai. General reserve kis ka, partners ka, general reserve, that is 8,000 dividing 3:1, that is 2,000 and 6,000. Divide karke dekh lo, kaise divide karte pata hai na? 8,000 into 3 divide by 4, 8,000 into 1 divide by 4. So you will get 6,000 and 2,000, okay? So mera kaam yahan pe complete hota hai posting ka. Posting matlab andha aadmi. Asset, lal lal, liability, capital, cash, reserve, capital. So, mera pehla kaam complete ho gaya. Easy hai. Problem easy hai. Ek warm up karte hai Diwali vacation ke baad bas. Aage chalte hai. He shall have to bring 20,000 as capital. Wo capital laega. 20,000 rupaye capital laega. Entry, cash account debit to. Kaun laega? Shubham, that is 20,000 rupaye capital aayega. Cash account tere debit mein kya likhu? To Shubham 20,000. Shubham tere credit mein kya likhu? By cash 20,000. Okay, aage chalte hain. And 10,000 as share of goodwill. वो 10,000 रुपया गुडविल लाएगा. 10,000 रुपया गुडविल लाएगा. कैश अकाउंट डेबिट टू गुडविल. ऑलरेडी हमने ऐसा बहुत बार किया है. 10,000 रुपीज गुडविल. कैश अकाउंट तेरे डेबिट में क्या लिखू? टू गुडविल 10,000. गुडविल तेरे क्रेडिट में क्या लिखू? बाय कैश 10,000. अरे बराबर. गुडविल जैसे आएगा ओल्ड पार्टनर खाएगा. That means गुडविल ओल्ड पार्टनर खाएगा. So गुडविल अकाउंट डेबिट टू ओल्ड पार्टनर है डीप और करण. So टोटल इज 10,000. So 7,500, 2,500. मतलब 3:1 में डिवाइड मैंने किया है. ओल्ड रेशियो में ही डिवाइड करना. Whenever old partner goodwill खाता है, कौन से रेशो में खाता है? Sacrificing ratio में. कौन से रेशो में खाता है? Sacrificing ratio में. But when sacrificing ratio is
सॉरी व्हेन न्यू रेशियो इज नॉट गिवन तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट करने का नहीं, डायरेक्टली ओल्ड रेशियो में डाल देने का. गुडविल अकाउंट डेबिट टू दीप टू करण 7500 2500. दीप और करण तेरे क्रेडिट में क्या लिखू, बाय गुडविल 7500 2500. अरे बराबर, अरे क्लियर है, क्लियर. गुडविल अकाउंट गुडविल डेबिट में लिखूंगा टू दीप टू करण, करण और दीप तेरे बाय गुडविल. ओके, एडजस्टमेंट नंबर इज टू. प्रोविजन 5% ऑन डेटर्स. सो डेटर्स पे आरडीडी लेस आरडीडी हाउ मच, 5%. 5% इज 1600 टू आरडीडी 1600. एडजस्टमेंट नंबर 3, फर्नीचर डेप्रिशिएटेड 20%. फर्नीचर लेस डेप्रिसिएशन एट द रेट 20% आएगा 2200 टू फर्नीचर 2200. आगे चलते हैं. एडजस्टमेंट नंबर 4, स्टॉक एप्रिशिएटेड बाय 5%. स्टॉक एंड एप्रिसिएशन एट द रेट 5%. 5% विल बी 1000. डेबिट में ऐड किया डेबिट, दूसरा इफेक्ट क्रेडिट बाय स्टॉक दैट इज 1000. एनी प्रॉब्स? नो प्रॉब्स. आगे चलते हैं. बिल्डिंग एप्रिशिएटेड बाय 20%. सो एड एप्रिसिएशन 20%, 3200 आएगा. बाय बिल्डिंग 3200. ओके, एडजस्टमेंट नंबर ओ, दैट मींस द प्रॉब्लम इज ओवर. ओनली वन एडजस्टमेंट इज डिफिकल्ट इन दैट. एडजस्टमेंट नंबर 5, दैट इज कैपिटल ऑफ ऑल पार्टनर्स टू बी एडजस्टेड इन द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो थ्रू कैश अकाउंट. समझ में आ रहा है क्या? प्रॉब्लम इजी है, सिर्फ एक ही चीज सीखनी है, कैलकुलेशन ऑफ न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एंड न्यू कैपिटल. बराबर है? वर्किंग नोट बताता हूँ, आज भी ऐसे ही प्रॉब्लम कराऊंगा, कल भी सेम टाइप का वर्किंग कराऊंगा. समझ में आ रहा है? इसके पहले भी कराया था, बट इट्स ओके, वरना नहीं, वी हैव एम्पल ऑफ टाइम. एग्जाम थोड़ा पोस्टपोन हो जाएगा, टेंशन नहीं, तो हमारे पास बहुत टाइम है. तो मैं ये वर्किंग नोट यहाँ पे राइट साइड पे बनाता हूँ, कॉपी कर लो. चल, वर्किंग नोट, कैलकुलेशन ऑफ न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एंड न्यू कैपिटल. शुभम शेयर, शुभम का शेयर कितना था, कितने के लिए वो एडमिट हुआ? शुभम इज एडमिटेड फॉर 1/5 ऑफ शेयर, 1/5. सो बैलेंस इज 4/5. पांच में से एक हिस्सा शुभम का, तो पांच में से चार हिस्से बाकी के पार्टनर्स के. दीप भाई, करण भाई, शुभम. दीप एंड करण हैड द ओल्ड रेशियो एज 3:1. दैट मींस 3/4, 1/4 मल्टीप्लाइड बाय बैलेंस 4/5, 4/5. 3 4s are 12, 5 4s are 20, 4 1s are 4, 5 4s are 20. Now, शुभम का ऑलरेडी शेयर पता है 1/5, बट द डिनोमिनेटर हैज टू बी 20, सो मल्टीप्लाइड बाय 4, सो 4/20. सो न्यू रेशियो विल बी 12:4:4. That is 4 3s are 4 1s are 4 1s are, 3:1:1. The new ratio will be 3:1:1. Now how to prepare the table? Deep, Karan, Shubham. ऐसा बनाने का टेबल. पहला लिखेंगे न्यू रेशियो, न्यू रेशियो 3:1:1, न्यू रेशियो. फिर लिखेंगे न्यू कैपिटल. इजी है, जरा देखना, इजी है, देखना इजी है. लास्ट सम जो किया था ऐसा वो हार्ड वाला था, ये इजी सम. न्यू कैपिटल कैसे निकालेंगे? शुभम एक शेयर के लिए कितना लाता है देखो ना, शुभम ने कितना लाया. शुभम इज टू ब्रिंग 20,000 एज कैपिटल, 20,000 एक के लिए, 20,000. तो करण एक के लिए कितना लाएगा? 20,000. तो दीप तीन के लिए कितना लाएगा? 60,000. ऐसा देखो ना, एक के लिए 20,
तीन के लिए कितना जैक का जैक क्रॉस मल्टीप्लाई 3 × 20 = 60,000। अरे समझ में आ रहा है। सो न्यू कैपिटल समझ में आ गया कैसे आया। ये न्यू कैपिटल को मैं अभी क्लोजिंग करने के लिए लेके जा रहा हूं। ओके नाउ आफ्टर गेटिंग द न्यू कैपिटल सी व्हाट आर द स्टेप्स इन द लायबिलिटी साइड राइट कैपिटल दीप भाई करण शुभम 60 20 20 क्रेडिट सो योर डेबिट टू बैलेंस कैरी नाउ 60 20 20 होप यू अंडरस्टैंड। समझ में आ रहा है कि ये इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट है क्रेडिट डेबिट ये एडजस्टमेंट का इफेक्ट ये है क्रेडिट डेबिट। अब सॉल्व करेंगे अभी क्लोज करेंगे। चलो पहला अकाउंट क्लोज करेंगे 4200 -3000 = 1200 -800 = 400 किसका पार्टनर्स का दीप भाई करण भाई 3:1 मतलब 300 डेबिट क्रेडिट बाय प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट 300 100 ओके क्लोज दिस अकाउंट बेस्ट पार्ट इज दिस विल टैली। अच्छा हमेशा नहीं होगा ये सब में हो गया है 20 22 24 600 बैलेंस विल बी 4600 73 800 बैलेंस विल बी 13,800 टू कहाँ पे जाएगा बैलेंस कैश अकाउंट इफ स्पेसिफाइड के लोन में डालो तो लोन इफ स्पेसिफाइड करंट अकाउंट में डालो तो करंट अकाउंट। In this question, it is clearly given. See, it is clearly given. Capital of all partners to be adjusted in the new profit sharing ratio and the excess to be transferred to their cash account. Cash account. कभी-कभी नहीं बोलते हैं, तो भी cash account. कभी-कभी बोलते हैं loan account, तो loan account. कभी बोलते हैं current account, तो current account. कभी-कभी बोलेंगे, नहीं बोलेंगे तो cash account. Debit, credit, buy, deep buy, Karan bhai, surplus. Surplus 13,800 4,600 Now you close this account cash account ये तो tally हो जाएगा 40 60 70 70 70 minus 10 is 60 minus 7 is 53 minus 1 is 52 minus 4 is 51,600 by balance carried down credit so debit cash working note number 1 whatever 51,600 total will tally